वालेकुम सलाम। जवाने आज लाए हुए हैं, अच्छे बड़े साइज़ के जवाने हैं, इनके माँ बाप भी बड़े साइज़ में हैं। ये फाइनल जो है 4,500 रुपये की, ये एक दार माल्टा की बच्ची और इंशाल्लाह अपना कलर चेंज करेंगे। जो है ना इसके अलावा भी और पेयर हैं जिन्होंने बच्चे निकाले हुए हैं, तैयार पेयर भी हैं। अगर किसी भाई को चाहिए तो नंबर मेरे 034581665552 और व्हाट्सअप नंबर है 0301376167 तो जिस भाई को कोई चीज़ चाहिए तो इंशाल्लाह इसके अलावा और परिंदे भी पड़े हुए हैं जिसमें काकटेल माशाल्लाह, और इसके अलावा जो है ना फिंचेस और रा और फैंसी मुर्गियाँ, कोई भी चीज़ चाहिए तो इन्हीं नंबरों पर रब्ता कर सकते हैं। अच्छा, हमारे सब्सक्राइबर्स व्यूवर्स हमारे चैनल के तवज्जुह से आपसे रब्ता करें तो आप रियायत करेंगे? बिल्कुल रियायत इंशाल्लाह जो है ना हर परिंदे में होगी, तकरीबन जो है ना 500-600 रुपये छोड़ ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। नाम वसीम।